ये नेचुरल पार्क का आपको दिखाते हैं, ये गुलाब उद्यान। इसमें देखिए कितना अच्छा बनाया गया है। देखिए आपको दिखाते हैं, इस पे चढ़ा जाता है ऊपर। फिर ये हमारे ब्लॉगर टीम है जो कि कोई काम का है नहीं, बस टीम में शामिल है सब। अभी इतना अच्छा ब्लॉग बना के आपको दिखाऊंगा। वो झूठ बोल रहा है, झूठ बोल रहा है सर। देखिए इस पे चढ़ते हैं, यह है नीचे का व्यू, यह है बगल का, फिर ये ऊपर। तो जो कि यहाँ पे चढ़ने के बाद फुल इसका इस पर का व्यू दिखाई देता है पूरे पार्क का। 10 रुपये टिकट लगा है, लेकिन ठीक है, पैसा वसूल हो गया। ज़्यादा तो पड़ा नहीं है, लेकिन फिर भी ठीक ठाक है।